जिन्दगी कभी कोमल सी चादर से खुर्दुरी ओढ़न बन गई पता तक नहीं चला बच्पन में हम हमेशा सोचा करते थे बड़ा होना भी कितना मज़दार होता होगा न पर अब जब देखते देखते हमारा बच्पन बीट गया अब बड़े होने का एहसास हो चुका है और जब बड़े हो ही चुके हैं हम ये हमेशा सोचते रहते हैं कि काश हमारा बच्पन वापिस लोटाए अबने अपने आपको कब इन जंजीरों में बांध लिया अपने बच्पन को कब से अपने अंदर दबा कर चुपा कर दिया ये हैसास तक नहीं कुआ अब कभी कभी सूचता हूं कि बच्पन में सब कितना सुन्दर लगता था अब हम जिस मुकाम पर खड़े हैं हमें बस गाड़ियों की आवाज, लोगों के ताने, दोस्तों के दुख दर्द, भीट भाड सी जिंदगी के अलावा और कुछ नहीं दिखता पर अब बस इसी भीड सी जिंदगी से चुटकारा पाने के लिए चल दिया मैं कहीं दूर कहीं दूर इस जहां से, कहीं दूर इन सब दुख दर्द पीडाओं से कहीं दूर एक ऐसी जगा, जहां बस मैं और मेरा केला बनूँ कहीं दूर जहां में कोई रोक ना हूँ अपने आपको इस प्रकृती में ढालते हुए नदी के पानी की आवास को सुनते हुए इन नन्ही चीडियों के शोर में मैसूस करते हुए इन वादियों और जंगलों के बीच मुझे मिली एक ऐसी चीज़ जो शायद सफल होने के बाद भी नहीं मिल सकती शान्ती, मन के शान्ती अब धीरे धीरे सब फिर से ठीक होने लगा है ना कोई टेंशन, ना कोई स्ट्रेस बस मैं और मेरा अकेला पन एक होने लगा है अब जाकर समझ पाया हूँ कि आखिर मैं चाहता क्या हूँ अब मैं अपने आप को पहचानने लगा हूँ अब मुझे मेरी राह और मेरा मुकाम साफ नजर आने लगा है अब समझ आया कि जिन्देगी में सफल हो या ना हो कुछ हासिल कर पाओ या ना कर पाओ कुछ फरक नहीं पड़ता फरक पड़ता है तो सिर्फ तुम्हारी खुशी से वही कुरूज से तुम्हें शांती मिले कभी अगर तुम्हारा मन अशांत महसूस करे या इस संघर्ष और खीट पीट से ठख जाओ तो जरूर कहीं दूर चले जाना After all, life is short, cherish every moment you have now and live life in your way and make your own rules चले जाओ in सभी से कहीं दूर